सुकडी रसलापूर येथील नागरिकांनी कोल्हापूर गेट पोलीस ठाण्यात तक्रार केली होती सुकडीच्या इकला जमिनीवर अतिक्रमण करण्यात आले आहे त्या अतिक्रमण धारकाकडून आपल्याला त्रास होतोय त्या लोकांकडून शिवेगाळ केल्याची तक्रार सुकडी रसलापूर वासियांनी केली होती यावर अतिक्रमण धारकांनी प्रतिक्रिया दिली आहे आम्ही मुलं बाळ असलेले नागरिक आहोत आम्ही कोणालाही त्रास दिला नाही शासकीय अधिकारी वर्गाने आमची दखल घ्यावी असे त्यांचे म्हणणे रसुलापूर येथील ई क्लास जमिनीवर अतिक्रमण केलेल्या नागरिकांनी आपली बाजू मांडली आहे नागरिकांनी पोलीस ठाण्यात तक्रार देऊन केलेल्या तक्रारीचे आणि त्यांच्या आरोपांचे खंडन केले पूर्वी ज्या ठिकाणी राहत होतो ती जागा बायपास मध्ये गेल्याने या ई क्लास जमिनीवर आम्ही घर बांधत आहोत मूलबाळ असलेले आम्ही सभ्य सुशिक्षित नागरिक आहोत अशी त्यांनी बाजू मांडली आहे मेरा नाम केदार रामबली कुशवाहा आहे मैं अमरावती महाराष्ट्र रहने वाला हूँ मेरी उम्र है चालीस साल अब हम यहाँ पे हमारा घर था रेलवे बाईपास में कुछ गया हमारा घर और बाईपास में अब पूरा चले जा रहा हमको रहने के लिए जगह नहीं है हम चाहते हैं ये जगह जो है हम जब से हम हो संभाला है चालीस पैंतालीस सालों से हमारे पिताजी देख रहे हैं तो उन्होंने बताया कि ये जगह पड़ी थी और हम भी इतने वर्षों से देख रहे हैं कि ये भी जगह पड़ी थी इसका कोई वारिस है ये हमको पता नहीं है अब इसमें महानगर पालिका है कि ग्राम पंचायत है कि कौन है ये हमको पता नहीं है हमने जगह खाली देखी हमको रहने को जगह नहीं है तो हम यहाँ पर आके हमने ढाई सौ तीन सौ लोग जो भी है हम यहाँ पे घर बना रहे कुछ लोगों को खेत मालक थे खेती में काम करते थे मजदूरी करते थे खेत मालक ने खेती से निकाल दिया उनको कुछ खेती बेच डाले हैं मालक ने तो उनको भी रहने का कहीं ठिकाना नहीं है तो आकर यहाँ पर अपना गुजर बसर करें हम शासन प्रशासन से ये गुजारिश करते हैं कि हमारे लिए कुछ तो भी हमारे घर के लिए किए किया, किया जाए हम यही आमदार साहब से भी गुजारिश करेंगे खासदार साहब से भी गुजारिश करेंगे कलेक्टर साहब से भी गुजारिश करेंगे और तहसीलदार साहब से भी गुजारिश करेंगे कि हमारे लिए कुछ तो भी हमारे लिए सोचा जाए हम इतने वर्षों से इतने वर्षों से हमारे पीछे कोई नहीं आया सपोर्ट के लिए हम सभी से गुजारिश हाथ जोड़ के गुजारिश करते हैं कि हमारे लिए कुछ न किया जाए हम इसी देश के वासी है हम कोई घर नहीं है बांग्लादेशी नहीं है हम इसी देश के इतने वर्षों से हम वोटिंग डाल रहे हैं आधार कार्ड हमारे यहाँ के हैं हम कोई परदेशी नहीं है हम यहाँ को यहाँ की नागरिकता दी जाए हम यही गुजारिश करते हैं शासन प्रशासन से हाथ जोड़ के हमारी सभी लोगों की विनंती है शासन से कि हमारे ओर थोड़ा ध्यान दिया जाए कम से हमारे कम से कम ढाई तीन सौ घर हैं ढाई तीन सौ लोगों के लिए हम सरकार से ये गुजारिश करेंगे कि यहाँ पे हमारा व्यवस्था की जाए कुछ गांव वाले हमारे विरोध भी जा रहे हैं हाँ हमारा लड़ाई झगड़े से हमारा कोई उद्देश्य नहीं है हम किसी से लड़ाई करने वाले लोग नहीं है हमारा पुलिस स्टेशन में भी रिकॉर्ड नहीं है हाँ गाँव वाले कुछ हमारे विरोध में काम कर रहे हैं झूठी रिपोर्टें वहाँ डाल रहे हैं पुलिस स्टेशन में अब पुलिस वाले हमारी कुछ सहायता कर नहीं रहे हम पुलिस स्टेशन से भी पुलिस <coughs> आयुक्त से भी हम गुजारिश करेंगे कि हमारी सहायता की जाए जो न्याय की व्यवस्था की जाए गांव वाले यहां से आ रहे हैं कुछ महिलाएं वहाँ झूठी कंप्लेंट की हमको आते जाते हमको छेड़ा जा रहा है हमारे में से हमारे जितने भी झोपड़ी बना रहे लोग किसी ने कोई महिला को छेड़ नहीं हम अपनी माँ बहन की नज़र से ही उनको देखते हैं तो यहाँ पर सब फैमिली वाले सब चोटे चोटे है, है सब शादीशुदा है छोटे छोटे बच्चे हैं स्कूल जाते हैं सब समझदार लोग है और सब पढ़े लिखे लोग है इसमें से कोई घटना हमारे समाज में से और हमारे झोपड़ी जो बना रहे वो लोगों ने किसी भी महिला को किसी भी बेटी को नहीं छेड़ा है ये वाले गलत उड़ा हमारी नाम कंप्लेंट कर रहे इसलिए सही घर घर देता का हो हे जळजळीत वास्तव्य आहे राहत्या घराची जागा बायपास मध्ये गेल्याने घरासाठी वन वन करणाऱ्यांची दाखल शासन घेईल का याकडे सर्वांचं लक्ष लागलं आहे ताज्या बातम्यांसाठी पाहत रहा सिटी न्यूज